पानी के दो घूंट तो शायद नहीं उतरेंगे आज भी हलक से मेरे, हाथों में मेहंदी नहीं भी लगाऊंगी तो भी बीते पिछले सालों की वो पीली खुशबू उतर ही आएगी अपने आप हथेलियों में मेरी। तुम्हारी यादों के इस प्यासे उपवास में चांद उतर आने तक घुटन इतनी बढ़ चुकी होगी कि आंसू गला तर करने में कामयाब हो ही जाएंगे। और इस तरह तुम्हारे जाने के बाद तुम्हारी यादों की दीर्घायु का यह व्रत मैं पूरा कर पाऊंगी। साल दर साल बढ़ते देखा चांद का ये नटखटपन, आ जाने क्यों लगा कि खत्म हो गया हो। तुम जब थे मेरे पास तो ये चांद तुम्हारे चांद को इंतजार की अमावस्या में दीदार की चांदनी के लिए कितना तड़पाता था। और तुम बस मेरे पास बैठे मुझे निहारते रहते और आसमान में घूर कर नदारत चांद पर गुस्सा करते। मैं चांद की शरारत पर हंस देती तो कभी तुम्हारी नाक पर रखे उस गुस्से पर प्यार आता मुझे। आज छत पर नहीं जा सकी, जलेबियों की मिठास से भरी करवा चौथ के पहले की हर वो शाम याद आ रही थी मुझे। पटाखों की आवाज़ और जल्दी ऊपर आओ का वो शोर आज बेमानी लग रहा था मुझे। फिर भी हिम्मत करके सीढ़ियाँ चढ़ी, तुम्हारी यादें अमर करने का व्रत जो पूरा करना था मुझे। आवाक रह गई देखकर कि चांद आज इतनी जल्दी निकल आया था। चांद का खत्म हो चुका वो नटखटपन आज बहुत खला मुझे। आंसू कब भीतर तक तर कर गए गले को मैं जान ही ना सकी। बस लगा कि इतने सालों से जो तुम चांद को घूर रहे थे शायद उसने तुम्हारी वो बात सुन ली थी आज, या फिर जैसे तुमने जिम्मा दे दिया हो उसे मेरा ख्याल रखने।